एक कदम आगे। अब ये क्या कर रहा? 2 कदम आगे। अरे और सूरज जी को नमस्कार। अरे ताता, अब 2 पैर पीछे। अरे यार, डिसबैलेंस हो गया। कर क्या रहा है ऐसे तू? बैठ के ना, अब एक पैर हाथ करेंगे अच्छा। ऊपर अरे और चंदा जी को नमस्कार करेंगे। और वीडियो बंद कर दो बेटा, वरना प्राइवेट में जाके मारेंगे तुमको। अरे ये वीडियो नहीं बना रहा मैं। सब दिख रहा बेटा, बेवकूफ ना समझो। कच्चों का जूठर नाम है मेरा। 2 महीने आर्मी की ट्रेनिंग किए थे, देखो ऐसे